चिड़िया रानी आंगन में तुम क्यों नहीं आती? चींची चिल्ला चिल्ला कर हम सबका मन क्यों नहीं भाती? चिड़िया बोली सुनो ध्यान से, शहर नहीं अब भाते, हवा बहुत प्रदूषित है, हम सांस नहीं ले पाते। क्यों ना खूब से पेड़ लगाकर वायु शुद्ध करवाते, फैला दूषित धुआं मिटाकर पर्यावरण बचाते। चिड़िया रानी आंगन में तुम क्यों नहीं आती? चींची चिल्ला चिल्ला कर हम सबका मन क्यों नहीं भाती?